ये देखो हमारा डंपर किसी ने खराब कर दिया है। अरे नहीं, ये सारा सामान डंपर का निकाल दिया है किसी ने। चलो डंपर के सामान को देखते हैं। अरे डंपर की ट्रॉली तो यहाँ पे है। चलो डंपर की ट्रॉली को सबसे पहले जोड़ते हैं। ये देखो किसी ने खराब कर दिया है। सबसे पहले इसे जोड़ देते हैं। ये देखो, अरे वाह, चलो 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 अब आगे का हिस्सा जोड़ेंगे इसका। अरे ये तो किसी ने खराब कर दिया है पूरी तरीके से। ये देखो, चलो सबसे पहले इसे जोड़ देते हैं। अरे नहीं, ये तो सही नहीं हो पा रहा दोस्तों। चलो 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 चलो, वेरी गुड वेरी गुड। ओहो, ये देखो हमने सही कर दिया है। अरे वाह, ये देखो इसकी ट्रॉली को तो हमने जोड़ दिया। अब आगे के हिस्से को जोड़ देते हैं। ये देखो, अब ये देखो रेडी है। अरे वाह, ये तो काफ़ी कमाल का है। चलो सबसे पहले से आगे छोड़ देते हैं। और नो दोस्तों, हमारी जेसीबी को भी किसी ने ख़राब कर दिया है। चलो जेसीबी को उठाते हैं। अब जेसीबी को जोड़ना पड़ेगा हमें आगे से। ये देखो, अरे वाह, ये देखो इसको यहाँ पे ऐसे जोड़ देते हैं और इसका ये ऊपर का हिस्सा अब देखो यहाँ पे लगा देते हैं। अरे वाह, अब तो ये कमाल का लग रहा है। ये देखो, अरे वाह, ये जेसीबी कमाल की लग रही है। चलो इसे आगे लेके चलते हैं। ओहो दोस्तों, ये देखो, अरे नहीं, ये देखो ट्रैक्टर को किसने ख़राब कर दिया है। अरे नहीं, ये देखो ट्रैक्टर की ट्रॉली तो यहाँ पे पड़ी है। अरे नहीं, हमें तो इसे लगाना पड़ेगा, सही करना पड़ेगा। अरे बेबी यहाँ पे कैसे गिर गया है। चलो बेबी को सबसे पहले उठा देते हैं। अरे यहाँ पे क्या हुआ होगा, चलो बेबी से पूछते हैं, बेबी क्या हुआ। ओ नो नो दोस्तों, ट्रैक्टर को किसी ने ख़राब कर दिया है। ट्रैक्टर की ट्रॉली को हम लगा देते हैं। ये देखो ट्रैक्टर की ट्रॉली तो यहाँ पे है। अरे वाह वाह वाह, वेरी गुड वेरी गुड। ओहो, ये देखो, चलो सबसे पहले इसे लगा देते हैं। ये देखो ये लग गई है। अरे वाह, लेकिन ट्रैक्टर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है। ये देखो ट्रैक्टर के अब ऊपर के हिस्से को लगाएंगे हम। अरे वाह, ये देखो, ओहो, ये तो हमने लगा दिया है। अरे वाह, वेरी गुड। चलो इसमें लोडिंग कराते हैं अब। ये देखो, सबसे पहले इस सारे सामान को डंपर में भर के डालेंगे। अरे वाह, ये तो देखो डंपर आ गया है हमारा। अरे वाह, सारे सामान को चलो इसमें भर लेते हैं। ये देखो, अरे वाह, चलो चलो चलो, वेरी गुड वेरी गुड। ये देखो डंपर के अंदर भर दिया है। अब ट्रैक्टर के अंदर डालो। अरे वाह, ये देखो ट्रैक्टर के अंदर डालेगा। अरे वाह, डंपर तो कमाल का है। चलो चलो चलो, ट्रैक्टर के अंदर सामान डालेंगे। अरे वाह, ये देखो अब चलो सारा सामान हम भर लेते हैं। अरे वाह, ये देखो सारा सामान हमने भर लिया है। अब चलो ट्रैक्टर को लेके आगे चलते हैं। अरे वाह, चलो चलो चलो, बुम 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 बुम। बीच में तो हेलीकॉप्टर आ गया है। चलो इस हेलीकॉप्टर को हटा देते हैं। चलो सबसे पहले इसे चला के देखते हैं। चलो आगे भेज देते हैं इसे। अब ये देखो, अब हमारा ट्रैक्टर चल रहा है। अरे बुम बुम बुम। और नो दोस्तों, ये देखो हमारे पास, ये देखो एक ट्रैक्टर है यहाँ पे और एक सुपर बाइक है। चलो इस सुपर बाइक को चला के देखते हैं। ये देखो, ये तो काफ़ी कमाल की लग रही है मुझे। ये देखो, अरे वाह, ये देखो, चलो इस जेसीबी को आगे हटा देते हैं और इस सुपर बाइक को चला के देखते हैं। अरे वाह, ये देखो कितनी प्यारी है।